वेलकम टू डाइटवर्सिटी। मैं डाइटिशियन दीप, आज मैं थोड़े सामने हाजिर हूँ फिर एक सक्सेस स्टोरी लेके। ऐसी स्टोरी जो एक लाइफ चेंजिंग इवेंट है कि जिसे नाल अगर तुसी भी इस स्टोरी तो इंस्पायर होके अपनी लाइफ दे विच चेंजेस करोगे तो डेफिनेटली थोड़िया मेडिसिन भी बंद हो जाएंगी जिमें कि इन्ह दी हुई हैं। आप सुनते हैं उन्होंने ही जबाने की होया सी, केड़ी केड़ी प्रॉब्लम सीगियां और अजकल प्रेजेंट सिचुएशन इन्हों की हैगी है। मेरे नाल है मिस्टर रणजीत सिंह जी और ये इन्होंने वेट रिड्यूस करना सी ते नाल इन्हों दे जिहड़ियां प्रॉब्लम सीगियां डायबिटिक पेशेंट सीगे और नाल बीपी दी प्रॉब्लम सीगी और इन्हों दा वेट भी ज़्यादा सीगा। अज सर तुसी वेट रिड्यूस कर लिया 10 किलो है ना, ते उहदे लई पहला तां आपां इन्हां नूं 10 kg वाला सर्टिफिकेट दिंदे आ सर, कॉन्ग्रेट्स। तो इन्हों 10 kg ही नहीं रिड्यूस किया, तो जो कॉमन गल है क्योंकि साढ़े जोड़ा भी कोई क्लाइंट आता है या जोड़ा भी कोई पेशेंट आता वेट तो रिड्यूस करता ही करता है। तो वेट रिड्यूस करना मतलब एक वो भी अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है, पर एक होर वड्डी अचीवमेंट जो असी की हैगी है वो बारे सर दस रहे हैं। हाँ जी सर, दसो कि शुगर वगैरह जी। मेरी शुगर बहुत ज़्यादा आँदी है जी, मैं 3 times शुगर की गोली खाँदा, बीपी मैं 3 times खाँदा है जी। हूँ जब मैं डॉक्टर साहब को आया जी, मैं होम्योपैथिक भी सारी दवाइया खा के देख लिया जी। उस तो बाद मैं जो डॉक्टर साहब को आया ढे को जी मैडम को, उस तो बाद मेरी सारी दवाई छुट गई जी, अज मैं कोई दवाई नहीं खा रहा जी। तो सर शुगर की प्रॉब्लम कितने साल तो सी तो? शुगर मेरे 10 साल हो गए जी। 10 साल तो शुगर की प्रॉब्लम है ते पहले फिर मेडिसिन घट भी होनी है, पहले कट्टी फिर उसके बाद अगे बढ़ी जाती हूँ। डॉक्टर साहब मैंने कहते हैं तेन इंजेक्शन लगेगा जी, मतलब इंसुलिन लगा जी, टीका लगाया करो जी। हाँ। मैं मैं टीका नहीं लाना, मैं दवाई तेज दे दो। उन्हें मैंने दवाई होर तेज लाती जी। हाँ। फिर ढाडे को आए जी। हाँ जी। फिर उसके बाद उसके मेरे शुगर मैं हूँ 3 times की गोली 1 time भी नहीं खाता नहीं है। मतलब ਉਹ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਡੀਸਿਨ ਲੈ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਪਰੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਹਾਂ, ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਸੂਲਿਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਇਹ ਜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਡੀਸਿਨ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਡੀਸਿਨ ਦੀ ਡੋਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਫਿਰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰਸ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਰੈਮੇਡੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸੂਲਿਨ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲੈਣਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਡਰ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਚਲੋ ਡਾਇਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆਂ। ਹਾਂ, ਤੇ ਉਸ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਬੀਪੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਸੀ? ਬੀਪੀ ਦੀ ਜੱਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ 10 ਸਾਲ 10 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਛਾ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਔਰ ਬੀਪੀ ਦਾ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਮੈਡੀਸਿਨ ਤੁਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਰਮਲ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ? ਨਾ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਵਧੀਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਡੀਸਿਨ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ? ਉਹਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਬੀਪੀ? ਮੇਰਾ 190 ਜੀ। ਹਾਂ, 160 ਤੇ 100 ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ 80 ਵਾਲਾ ਸੀ ਉਹ 100 ਤੱਕ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 160 ਜਾਂ 100। ਹਾਂ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਕਿ ਵਿਦ ਮੈਡੀਸਿਨ ਵੀ ਤਾਂ ਵੀ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, 3 times ਦਵਾਈ ਖਾਂਦੇ ਉਹਦੇ ਵੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹਦੀ ਵੀ 3 times ਦਵਾਈ ਸੀ? 3 times ਖਾਂਦੇ। ਹਾਂ, ਮਤਲਬ 3 times ਇਹਦੀ ਤੇ 3 times ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੋਲੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਫਿਰ ਤਾਂ? ਬਹੁਤ, ਮੈਂ 6-7 ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿੱਦਾਂ ਆਇਆ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਡਾਈਟ ਲਵਾਂ? ਡਰ ਨਾਲ? ਡਰ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਟੀਕਾ ਲਾਓ ਜੀ, ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ। ਹੁਣ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਟੀਕਾ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ, ਖੇਤੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ, ਜੇ ਫਿਰ ਕੀ ਪਤਾ ਬਾਹਰ ਘੱਟ ਵੱਜ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਠੀਕ ਕਰਤਾ ਜੀ। ਹਾਂ, ਤੇ ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ 10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਮੈਡੀਸਿਨ ਖਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਬਾਡੀ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਯਕੀਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਮੈਡੀਸਿਨ ਛੁੱਟ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ, ਹੈ ਨਾ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪਿੱਛੇ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਗੋਲੀ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈ ਲੀ ਜੀ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਸ਼ੂਗਰ ਘੱਟ ਗਈ ਜੀ ਉਦੋਂ। ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਦਿਨ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਈ। ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ 100% ਕਿਓਰ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 10 ਦਿਨ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੂਗਰ ਡਾਊਨ ਗਈ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੋਰਮਲ ਆ ਗਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ, ਐਸਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਡਾਇਟ ਦੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਿਆ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਡਾਇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਖਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਪੀ ਲੈਣੀ ਪਿੱਛੇ ਵਾਲੀ। ਬਹੁਤ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਜੀ, 4-5 ਵਾਰੀ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਜੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਜਿਵੇਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ, ਉਵੇਂ ਕਰਿਆ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਹਾਂ, ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 10 ਕਿਲੋ ਵੇਟ ਵੀ ਘਟਾ ਲਿਆ ਔਰ ਓਵਰੀ ਹਜੇ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ 3 ਮਹੀਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹਜੇ, ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਅਜੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ, ਹਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ 15-2 ਨੂੰ, ਮਤਲਬ 15th of February ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 17th of May ਹੈ।
ठीक है, और ये इन्ने टाइम इन्हों सारिया प्रॉब्लम्स ठीक हो चुकिया हैं, कोई मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, और इन्हों की एच बी ए वन सी जो पहला आ रहा 9.9 सीगा जिस दिन मेरे को आए थे, और असी रीसेंट जी रिपोर्ट हैगी 7 आ गया, और डेफिनेटली वो अगले अगर 3 महीने बाद असी चेक करावे तो इस तो भी डाउन होएगा। तो इस तरह नाल सब तो इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, अजकल COVID-19 के होंदे हुए करोना चल रहा है, तो कित भी होस्पिटल्स में जगह नहीं मिलती, जो थोड़ी शुगर ज़्यादा होंगी है तो OPD भी कई बार चैक नहीं किया जाता, या तो कॉम्प्लीकेशन ज़्यादा आ जाए, कि कोई बेड अवेलेबल नहीं, या फिर तुम्हें अटेंड ही नहीं किया जाता क्योंकि कोविड पेशेंट्स को प्रेफरेंस पहले दी जाती है। हुण तुसीं देखो कि बिल्कुल माइनर जी चीज़ खान दे विच चेंजेस कर लिया, सारी मेडिसिन बंद हो गई, और दूसरा नहीं तुसी हॉस्पिटल च एडमिट हो गए डर दे नाल, होर कॉम्प्लीकेशन आ गया, हार्ट अटैक वगैरह है ना, ये इंसुलिन लगना शुरू हो गया, हुण जो तुसी रोज़ खाने तो पहले एक इंजैक्शन लगाना, तुहानूं फीलिंग चंगी आ ही नहीं सकती है, ठीक है ना, थोड़ा तो लगे भी मैं तो बहुत बीमार है, मतलब बीमार वाली ही फीलिंग आएगी, और जिदे करके तुम ठीक हो ही नहीं सकते, कदे थोड़ा कॉन्फिडेंस होर नीचे चला जाएगा, इम्यूनिटी होर वीक हो जाएगी, तो इस करके यह मतलब बेस्ट मैथड है ट्रीटमेंट का, बिकॉज असं कहते हैं कि डाइट इज़ द बेस्ट मैडिसिन, कि इस दे नाल ओ बीमारियां ओ चीज़ां ठीक कीतियां जा सकदियां जो किसी एलोपैथी नाल भी या होम्योपैथी नाल भी ठीक नहीं कीतियां जा सकदियां। इस करके थोनों लाइफ स्टाइल चेंज कर लोगे, बच जाओगे, बहुत जरूरी है, और अजकल दे टाइम जिथे कि पता ही नहीं कि कदों कोई वायरस आ जाए, कदों की हो जाए हेल्थ दे नाल, इस करके जरूरी अपने खान पीन दे चेंजेस करो, और इदां दियां प्रॉब्लम्स जिहड़ियां कदे किसी होर मेडिसिन नाल ठीक नहीं हो सकदियां उहनूं असीं बिल्कुल ही ठीक कर देंगे। तो इस करके अपनी हेल्थ का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, एंड टेक केयर ऑफ सैल्फ, एंड अपनी डाइट दे चेंजेस करो, अपना ट्रीटमेंट डाइट दे नाल करवाओ। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।